Can you see the question? Can you see my screen? Yes, ma'am. Okay, so you will get a question like this. Okay, so we'll be covering 4-5 questions, and these questions are the ones you will get. You know, these are the type of the things which we will expect you in your ITR practical paper. So you have to generate income tax return. This was you know, the previous question paper. So you just forget about it. I'll tell you what you have to do in this particular semester. So these are the particulars which are given to you: name, father's name, PAN, date of birth, address, mobile, email, residential status, when the return is filed, name and address of employer, PAN of employer, whether he is a director in a company, shareholding in unlisted company, number of bank accounts by the SSE during previous year, date of filing, details of banks. There it is written that you will be having a refund. Okay, so these are the basic details, okay, which are given in your question. Then some of the income details which will also be given, okay, income from salary. So these are the components of salary which he is getting. Then from house property also he is getting, this is a self-occupied property, so he is not getting anything, he is residing in that particular property, but he has taken a loan, so for that we know that there are some deductions available. Then he is also having some income from other sources. These are some deductions which are available. Some of the TDS information is available. You know that this is tax deducted at source, so that whosoever is paying the amount, he is deducting the amount, and at the same time he is depositing to the government on our behalf. Okay, so TDS information is given. Advance tax information is given. Advance tax means the tax which we pay in advance. Okay, some asset details are given. Okay, jewelry information, house property cost, then land, if he is having land. So these are the kind of informations which you will get in your question, and cash in hand. I have not updated the question paper, so you'll get everything as 31st March 2020. So just assume it is 2021. Okay. So in the previous years, there is a proper pattern in which we have to download the Excel sheet, and we used to fill all the information in the Excel sheet. It is downloaded from the ITR website only, income tax filing website only. So what we used to do, we filled everything in the Excel. Then when all the informations are entered, then we just used to click on calculate income tax payable. Every other calculation is done by the Excel, and then we generate XML, and whatever the file that we generate, we just upload it. Okay, this was the basic thing, and that was very, very easy. Reason being, the Excel has contained all the formulas, so you just have to enter the information there. So automatically, for example, if you are entering the deduction, say 2,25,000, and we know that the maximum limit under house property, the interest maximum deduction available is 2 lakh. So Excel automatically 2 lakh leta tha. Okay, in spite of the fact that you are entering 2,25,000, but wo aapko ekdam se bata deta tha ki you cannot enter information more than 2 lakh. So aap logo ke liye easy tha, matlab at every step when you are entering the information, Excel is giving you some kind of comments in case if you are entering any wrong information. For example, you cannot claim a deduction greater than 10,000. So aapko ekdam se wahi pe aap apna problem ko rectify kar lete the. इस सेमेस्टर क्या हुआ है, इस ईयर बेसिकली जो एक्सेल फाइल है वो डाउनलोड नहीं हो पा रही है. देयर आर लॉट ऑफ चेंजेस व्हिच हैज हैपेंड इन द इनकम टैक्स. यू आल्सो नो दैट देयर इज अ न्यू टैक्स सिस्टम, न्यू टैक्स रेट्स आर देयर. सो अब एट प्रेजेंट देयर आर टू टैक्स रेट सिस्टम्स व्हिच आर अवेलेबल, एंड द एसएससी हैज द ऑप्शन टू चूज एनी वन ऑफ देम. सो इस बारी क्या डिसाइड हुआ है कि इंस्टेड ऑफ यूजिंग द एक्सेल शीट, व्हाट यू विल डू, there is this income tax return, Indian income tax return, ITR form number 2. This is in your syllabus. ठीक है, ITR 2 करना है आपको और कुछ नहीं. This file I'll be sharing in advance. ठीक है, with your section I'll be sharing this today only. What you have to do, you have to take a printout of this particular form whenever you will have your exam. ठीक है, जिस दिन भी practical exam होगा, आपके पास एक print form में होगा. और आप इस क्वेश्चन को अब मैन, जो भी आपके पास क्वेश्चन है आईटीआर का क्वेश्चन, वो अब आपको मैन्युअली सॉल्व करना है.
ठीक है, मैनुअली का क्या मतलब है कि सारी कैलकुलेशंस आपको खुद करनी है, एक्सेल विल नॉट हेल्प यू आउट. ठीक है, आप कुछ भी इंफॉर्मेशन गलत डालोगे तो आप गलत कैलकुलेट करोगे. इट मींस नाउ द ओनस ऑफ यू नो पुटिंग द करेक्ट फिगर्स इज कंप्लीटली ऑन यू. पहले बहुत इजी होता था, एक्सेल कमेंट देता था, बट इस सेमेस्टर ऐसा नहीं होने वाला. इस सेमेस्टर आपको सब कुछ मैनुअल करना है. मीन्स यू विल गेट अ क्वेश्चन एंड यू हैव टू सॉल्व इट मैनुअली. यू हैव टू टाइप. जब प्रिंट होगा तो आपको पेन से सारी इंफॉर्मेशन लिखनी है, आपको फोटो क्लिक करनी है, आपको उसको स्कैन करके एक प्रॉपर पीडीएफ बनाना है और वो हमें भेजना है चेक करने के लिए. ठीक है, सो पूरा मैनुअल है. सो आई विल जस्ट टेल यू, इट्स वेरी इजी, ऑल्दो इट्स नॉट डिफिकल्ट. बट पहले ज्यादा आसान हुआ करता था क्योंकि सब कुछ यू नो मैनुअल नहीं था कुछ भी, तो सिस्टम आपको एरर्स बता देता था. अब कोई सिस्टम आपको एरर नहीं बताएगा, सब एरर्स हमारे खुद के एरर्स होंगे. ठीक है, सो हम सबसे पहले देखते हैं आईटीआर फॉर्म 2 कैसा दिखता है. सो दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक आईटीआर 2. यू विल गेट दिस असेसमेंट ईयर बिकॉज दिस इज द असेसमेंट ईयर एप्लीकेबल टू अस. देन फर्स्ट शीट इज अबाउट जनरल इन्फॉर्मेशन. ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन हमेशा आपके क्वेश्चन में गिवन होगी. So if we see, it is given Raman Mehta. Okay, so first name is Raman. So you will write Raman here. Okay, Raman. आप ये पेन से लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, Mehta. Then PAN. PAN information is given to you. AA KPM. Okay, A. A. K. P, M, then 9548, 48F, it is. ठीक है, सेम इंफॉर्मेशन जैसी गिवन है क्वेश्चन में वैसे की वैसे आप डाल दोगे. देन दिस इज एड्रेस. ठीक है, एड्रेस भी आपको कॉपी पेस्ट मारना है. 94A. सो अभी मैं ज्यादा टाइम नहीं स्पेंड कर रही हूँ इसमें. 94A, जो भी इसका एड्रेस है. ठीक है, नेम ऑफ प्रिमाइस ये सिंपल है. देन यू हैव टू राइट इट हियर वेदर द असेसी इज इंडिविजुअल और HUF. सो यू नो इट्स इंडिविजुअल, सो टिक मार्क कर देना यहाँ पे. ठीक है, जैसे आपने पेन से बस मैनुअली लिखते जाना है इंडिविजुअल. डेट ऑफ बर्थ आपको गिवन होगा और डेट ऑफ बर्थ से हमेशा आपको ये चीज एनालाइज करनी पड़ेगी कि वेदर दिस पर्टिकुलर असेसी इज अ सीनियर सिटीजन और नॉट. तो देखो 1972 है. ठीक है, सो उसकी एज आज प्रेजेंट क्या होगी, 2020 तक 28 प्लस 21, सो ही इज 49. तो ठीक है, इज अ नॉर्मल इंडियन सिटीजन, ही इज नॉट अ सीनियर सिटीजन. ठीक है, तो यहीं पे फर्स्ट स्टेप में जब भी डेट ऑफ बर्थ होगी अपना पहले ही डिसाइड कर लेना इसकी एज कितनी है. ये हो गया. उसके बाद आपको उसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखनी है, जो भी उसकी डेट ऑफ बर्थ है आप लिख दोगे यहाँ पे. आधार नंबर इफ इट इज गिवन इन द क्वेश्चन यू विल राइट इट. स्टेट यू हैव टू राइट इट. स्टेट इज इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इट इज पुणे. ठीक है, आप कंट्री लिखोगे इंडिया. यहाँ पे आप जिप कोड जो भी है 412105 वो जिप कोड यहाँ पे लिखोगे. फिर रेजिडेंशियल ऑफिस फोन नंबर, जैसे इसमें मोबाइल नंबर गिवन है तो यू विल राइट मोबाइल नंबर है. ठीक है, आपको सब मैनुअली लिखते जाना है. इसके बाद ईमेल एड्रेस, अगर ईमेल एड्रेस है तो यू विल राइट इट, अगर क्वेश्चन में नहीं है तो यू विल जस्ट लीव इट ब्लैंक. उसके बाद यहाँ पे आपको ना यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट मिस आउट नहीं करनी है. ठीक है, आपको हर स्टेटमेंट पढ़नी है. ईमेल के बाद यहाँ पे पूछ रहा है फिर अंडर सेक्शन टिक प्लीज सी इंस्ट्रक्शंस. फर्स्ट इज व्हेन यू आर फाइलिंग द रिटर्न. ठीक है, सो ये आपके क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है दैट ही इज फाइलिंग द ओरिजिनल रिटर्न. ठीक है, 139 सबसेक्शन 1. ओरिजिनल रिटर्न मींस जो ड्यू डेट है उससे पहले वो लिख रहे हैं. काफी बार क्या होती है, लोग ड्यू डेट के बाद लिखते हैं, बाद भरते हैं, तो उसमें वो दूसरा एप्लीकेबल हो जाता है, दैट इज आफ्टर ड्यू डेट. कभी कभी लोग रिवाइज्ड रिटर्न भरते हैं. सो जो क्वेश्चन में लिखा है आप उसी को टिक करोगे जैसा क्वेश्चन में लिखा है. तो इस क्वेश्चन में ऑन और बिफोर ड्यू डेट है, सो जस्ट टिक इट.
ठीक है, उसके बाद है और फील्ड इन रिस्पॉन्स टू नोटिस, सो इट्स नॉट एप्लीकेबल, वी विल नॉट चेक इट. जैसे आप जब करोगे ना, जब आपको सर कराएंगे इसके बारे में, आईटीआरस के बारे में जब पढ़ाएंगे, कि काफी बार असेसी को नोटिस भी आता है, उस नोटिस के बाद ही हैज टू फाइल द रिटर्न. सो अगर ऐसा केस है तो आपके क्वेश्चन में स्पेसिफिकली इट विल बी मेंशनड. देन आर यू ऑप्टिंग फॉर अ न्यू टैक्स रिजाइन अंडर सेक्शन 115 बीएसी. सो अभी फॉर द टाइम बीइंग फॉर प्रैक्टिकल पर्पस आई एम सेइंग प्लीज सिलेक्ट नो. ठीक है, हम लोग पुराना जो हमारा ओल्ड टैक्स सिस्टम है उसी के अकॉर्डिंगली वी आर फाइलिंग द रिटर्न, वी आर नॉट सिलेक्टिंग द न्यू टैक्स रिजाइन. न्यू टैक्स रिजाइन में क्या है आपका, आपको डिडक्शंस नहीं मिलेंगी. ठीक है, जो अब आपको अभी तक जो 80C टू 80U डिडक्शंस मिलती थी, आपको जो अलाउंसेज में एग्जेम्पशन मिलती थी लाइक हाउस रेंट अलाउंसेज एंड सो ऑन, उनमें काफी कुछ है. आई हैव नॉट गॉन थ्रू द दैट पर्टिकुलर टॉपिक अभी, so I cannot comment, but there are few deductions, exemptions which are available, but mostly are not available. ठीक है, so अभी for the time being we will not select it, we will say that अभी हम नहीं कर रहे हैं. ठीक है, so we'll select no, we are not opting. Then are you filing return of income under 7th provision to section but otherwise not required? No. ठीक है, it's not. Just a minute, option नहीं आ रहा है, so just leave it. ठीक है, इफ येस देन वी हैव टू फाइल द इंफॉर्मेशन, सो इट्स नॉट येस, सो वी आर नॉट फिलिंग एनी इंफॉर्मेशन हियर. देन इट इज सेइंग इफ रिवाइज्ड डिफेक्टिव मॉडिफाइड देन प्लीज एंटर रिसीट नंबर, सो हम नहीं कर रहे, आवर रिटर्न इज ओरिजिनल, सो वी विल कीप इट ब्लैंक. इफ फाइल्ड इन रिस्पॉन्स टू नोटिस दिस दिस दिस, अभी नहीं है नोटिस के रिस्पॉन्स में, तो दिस विल बी ब्लैंक. Then it is asking for the residential status. Residential status is also given in your question. He is resident and ordinarily resident. Okay, so he was in India for 310 days during the previous year. So our first condition is satisfied that you were in India for 182 days or more during the previous year. So you just have to select this particular. जैसा क्वेश्चन में गिवन होगा वही आपको सिलेक्ट करना है. यहाँ पे जनरल डेटा में आपको अपना दिमाग कुछ नहीं लगाना है, जो इन्फॉर्मेशन गिवन है उसी के अकॉर्डिंगली यू हैव टू फिल दैट इन्फॉर्मेशन. ठीक है, सो ये सब हमारा नहीं है. देन रेजिडेंशियल स्टेटस, दिस इज फॉर HUF, हमारा इंडिविजुअल था, हमने इंडिविजुअल का भर दिया, हम HUF नहीं है, तो वी विल कीप दिस एज ब्लैंक. नेक्स्ट, डू यू वॉन्ट टू क्लेम द बेनिफिट अंडर सेक्शन दिस? नो, we are not claiming any benefit. Are you governed by Portuguese civil code? No. ठीक है, जो हमें नहीं पता वो हम नो करेंगे. Whether this return is being filed by a representative assessee? No. हम खुद अपनी रिटर्न भर रहे हैं, कोई हमारा रिप्रेजेंटेटिव हमारा असेसी नहीं है. ठीक है, अगर होता तो ये सारी डिटेल्स हमें भरनी होती. Whether you were director in a company or any time during the previous year? Just check this information is given, so you are not a director, so just select no. Next, whether you have held unlisted equity shares at any time during the previous year, so it is also no, so just select no. ठीक है, सारी information हमें जो जो थी वो हम fill करते चले गए. इसके बाद we don't have to fill this particular table. नेक्स्ट सेक्शन आ गया हमारा डिटेल्स ऑफ इनकम फ्रॉम सैलरी. ठीक है, यहाँ पे हमें लिखना है नेम ऑफ एम्प्लॉयर. ठीक है, सो नेम ऑफ एम्प्लॉयर क्या है हमारा, हु इज द एम्प्लॉयर? अमर कंसल्टेंट्स, सो वी विल राइट अमर कंसल्टेंट्स हियर. देन ड्रॉप डाउन टू बी प्रोवाइडेड, देर इज नो ड्रॉप डाउन. ठीक है, सो हमें नहीं पता है नेचर, सो वील कीप दिस ब्लैंक. जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है हम सिर्फ वही लिखेंगे. एड्रेस है यहाँ पे, सो एड्रेस दिस इज 49510 एंड जो भी आगे शिव ऐसे करके जो भी है वो वी विल जस्ट राइट. देन टाउन इज पुणे, स्टेट इज महाराष्ट्र. Then zip code is also given 412107. So we'll just write it. ठीक है, जो information होगी. Now this is important.
gross salary. Now just come to your question and see how the salary information is given. Okay, so income, basic salary given, lunch allowances, transport allowances, house rent allowances, fully taxable. Children education allowance, this is fully exempt. Leave salary, fully taxable. Conveyance allowance for local traveling. Conveyance allowance received from employer. Hello? Kuch puchna hai bachche? I think someone has opened the mic. ठीक है, दिस इंफॉर्मेशन इज गिवन, देन लीव ट्रैवल अलाउंस, दिस इज रिसीव्ड, दिस इज एग्जेम्प्टेड. सो हमें इंफॉर्मेशन पूरी कॉम्पोनेंट वाइज गिवन है, ठीक है, कि सैलरी, बेसिक सैलरी कितने हैं, अलाउंसेस क्या क्या है हमारे पास. जो हमारी रिक्वायरमेंट है वहां पे है सैलरी एज पर सेक्शन 17(1). इसमें जो सैलरी है, दिस इज एक्चुअली अ टोटल ऑफ सैलरी, ठीक है, टोटल ऑफ allowances and your basic salary and your DNS allowances. It's a total. Excel sheet जब हम बनाते थे उसमें क्या होता था कि हम एक एक allowances को separately लिखते थे, ठीक है, but this is not Excel sheet. This is a proper ITR form number 2. तो यहाँ पे आपको खुद से add on करना पड़ेगा, ठीक है. So we'll open our calculator. So 1,68,00,000. Lunch allowance 18,000, transport allowance 19,200. So I'm just adding all the information, okay, whether it is exempted or it's not exempted, not doesn't matter. Actually, we just have to write whatever thing he is getting from his employer. We just have to add everything. Just a minute. Conveyance allowances received. इसमें exempted नहीं लिखेंगे हम, क्योंकि इसमें क्या है, ये बोल रहा है कि इस 24,000 में से 8,000 is exempted. इसलिए मैं ये 8,000 नहीं लगा रही. इसमें क्या है, children education allowance है, but fully exempted. ठीक है, fully exempted मतलब 2,400 exempted है, 2,400 मिल रहा है. इसमें क्या है, conveyance allowance जितना मिला है, तो जितना मिला है वही मैं add करूँगी, exempt नहीं कर रही मैं, क्योंकि exempt अभी आएगा. ठीक है, सो 24,000 मिला है. सिमिलरली LTA रिसीव कितना हुआ, जितना रिसीव हुआ है हम सिर्फ वो लिख रहे हैं, एग्जेम्प्टेड हम नहीं लिख रहे हैं. क्लियर है? यहाँ पे मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि रिसीव्ड है, ये रिसीव्ड है और ये फुल्ली एग्जेम्प्टेड. तो रिसीव्ड जो हुआ है वो तो मुझे हमेशा एड करना ही है. तो आई हैव एडेड दिस, आई हैव एडेड लंच अलाउंस, आई हैव एडेड ट्रांसपोर्ट अलाउंस, HRA, children education allowance, leave salary, then conveyance allowance received from the employer and leave allowance received from the employer. So I've added all the information. I will just type that particular information in our form. Can I copy paste it, please? Yes, I can. So it is 1,69,65,600. Next, value of perquisites as per section 17 subsection 2. Now see, there is no information about perquisites, so we'll keep this as zero. Koi information hi nahi hai perquisites, theek hai, so hum zero rakhenge isko, ya fir you can keep it as blank, theek hai. Profit in lieu of salary, that is also not given. इसके बाद हाउस प्रॉपर्टी शुरू हो रहा है, सिर्फ सैलरी की हमें यही इंफॉर्मेशन गिवन है, सो दैट इज ऑल्सो जीरो. तो हमारी ग्रॉस सैलरी क्या हो गई, सेम 1,69,65,600. ठीक है, अब आता है क्वेश्चन, लेस अलाउंसेस टू द एक्सटेंट इट इज एग्जेम्प्टेड अंडर सेक्शन 10. ठीक है, नाउ एड ऑल द एग्जेम्प्टेड कैटेगरीज. ठीक है, क्या क्या एग्जेम्प्ट है. Children education allowance पूरा exempt है, 2,400. ठीक है, HRA तो पूरा taxable है, leave salary भी पूरा taxable है, conveyance allowance कितना exempted है, 8,000. Leave travel allowance कितना exempted है, 42,000. तो जो ये तीनों हमारे exempted थे, हमने तीनों add कर लिया. ठीक है, सो अब हमारा 52,400 इज द एग्जेम्प्टेड वन.
So we'll write it here. ठीक है, सो नेट सैलरी क्या होगी, दिस माइनस दिस. सो नाउ सब्ट्रैक्ट 1,69,65,600. सो दिस इज आवर नेट सैलरी. ठीक है, दिस माइनस दिस 1,69,13,200. नाउ कम्स डिडक्शंस. ठीक है, अब डिडक्शन में ये बताओ, स्टैंडर्ड डिडक्शन तो सबको मिलती है, कितनी है स्टैंडर्ड डिडक्शन, 50,000. ये तो सबको मिलती है. अब देखो यहाँ पे ना, अब आपको सब कुछ याद करना पड़ेगा. एक्सेल में क्या होता था, हम बच्चों को बोलते थे कि ये सारे भूल जाओ, क्योंकि एक्सेल खुद से स्टैंडर्ड डिडक्शन वगैरह सब वो खुद से एंटर करी होती थी उसमें इन्फॉर्मेशन. अब इस बारी आपको सब कुछ मैनुअली डालना पड़ेगा. एंटरटेनमेंट अलाउंस, नो इन्फॉर्मेशन, इट मीन्स नथिंग. Professional tax, no information means nothing. So the income chargeable under the head salary will be this minus this. ठीक है, so this minus this. So 1,68,63,200. This is income under the head salaries. ठीक है, this part is done. क्लियर है? एनीवन हैविंग एनी डाउट प्लीज आस्क मी बेटा. किसी को कोई भी डाउट है तो अभी तक क्लियर है जो भी मैंने कराया है? इज इट क्लियर? गिव मी योर आंसर इन येस और नो. यस मैम. देन नेक्स्ट आता है आपका डिटेल्स ऑफ इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी. ठीक है, हाउस प्रॉपर्टी की भी इंफॉर्मेशन हमें गिवन है. अब यहाँ पे वही थोड़ी बेसिक डिटेल्स आ गई आपको. आपको ये सब कुछ लिखना पड़ेगा. एड्रेस ऑफ प्रॉपर्टी, डेफिनेटली इफ ही इज रिसाइडिंग इन दैट पर्टिकुलर हाउस प्रॉपर्टी ओनली, इट मीन्स द एड्रेस ऑफ द एसेसी इज सेम. ठीक है, दिस एड्रेस इज एक्चुअली द एड्रेस ऑफ योर हाउस प्रॉपर्टी. ठीक है, सब मैं अभी सिर्फ कॉपी पेस्ट मार रही हूँ. आप लोगों को सब मैनुअल लिखना है. ठीक है, सो टाउन में आ गया आपका पुणे, स्टेट में आ गया महाराष्ट्र, जो जिप कोड है वो आपने डाल दिया. अब क्वेश्चन आता है, इज द प्रॉपर्टी को ओन. अब पढ़ो आपके बारे हाउस प्रॉपर्टी के बारे में क्या क्या गिवन इन्फॉर्मेशन. सेल्फ ऑक्यूपाइड, एड्रेस इज गिवन अबाउट, दिस इज म्युनिसिपल टैक्स. इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल, फायर इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस प्रीमियम. So no information is given about co-ownership. So we will assume that the person is the sole owner of that particular property. So we'll put no here. ठीक है, it's not co-owned. Your percentage of share in the property अगर co-owned नहीं है, so इसका मतलब 100% individual का ही है. Name of co-owner, PAN, this information is not required. Then next is name of tenant. If let out, it is not let out. It is basically a self-occupied property. ठीक है, so हमने self-occupied पे टिक कर दिया. It is not let out. It is not deemed to let out. So ये सारी information हमें कुछ भी नहीं डालनी है tenant की, हमारे पास कुछ है भी नहीं. Next is gross rent received or receivable. Rent पे है ही नहीं तो ये कुछ भी amount नहीं है. Amount of rent which cannot be realized नहीं है. टोटल टैक्स पेड टू लोकल अथॉरिटीज. अब ये बताओ, जब सेल्फ ऑक्यूपाइड होता है हमारा, तो क्या म्युनिसिपल टैक्सेस अलाउड होते हैं रिड्यूस होना? होते हैं या नहीं होते हैं म्युनिसिपल टैक्सेस व्हेन द प्रॉपर्टी इज सेल्फ ऑक्यूपाइड? हाँ, म्युनिसिपल टैक्स माइनस नहीं कर सकते, मतलब कर सकते ना, क्योंकि हमारा एनएवी क्या होता है, एनएवी हमारा जीरो रहता है. म्युनिसिपल टैक्सेस आर नॉट अलाउड टू बी रिड्यूस. So, यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा. ठीक है, टोटल कुछ भी नहीं होगा. एनुअल वैल्यू हमारा जो एनएवी होगा दैट विल बी जीरो. ठीक है, सो वील जस्ट राइट जीरो जीरो. देन स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं मिलेगी व्हेन, क्योंकि दिस इज 30% ऑफ एनएवी, इट्स नॉट देयर, सो इट्स जीरो बेसिकली. बट इंटरेस्ट पेड ऑन बोरोड कैपिटल मिलता है.
ठीक है, सो इंटरेस्ट पेड ऑन बोरोड कैपिटल कितना है? 2,25,000, बट मिलता कितना है? 2 लाख. ठीक है, मैक्सिमम डिडक्शन जो मिलती है सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में 2 लाख मिलती है. अगर यही लेट आउट होती तो पूरा मिलता, ठीक है, बट अभी सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो यहाँ पे भले ही 2,25,000 लिखा है बट हम सिर्फ 2 लाख लिखेंगे. तो 2 लाख टोटल क्या हुआ फिर हमारा? माइनस 2 लाख. Arrears, unrealized rent received during the year less 30%, it is not there, so this will be blank. Income from house property is minus 2 lakh, so it's basically a loss. Clear hai sabko house property ka? Ye jo information hai, fire insurance, general insurance premium, ye aapko alag se nahi hota, ye basically standard deduction mein hota 30%, jo ki self-occupied ke case mein nahi milta. ठीक है, सो इसका कोई रोल नहीं है, सिर्फ माइनस 2 लाख आपकी इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आएगी जो हमारी आ गई है. इसके बाद देखो एड्रेस ऑफ प्रॉपर्टी 2, प्रॉपर्टी 2 है ही नहीं, सो यू विल जस्ट कीप दिस इंफॉर्मेशन एज ब्लैंक. ठीक है, कुछ भी नहीं भरना आपको इस इंफॉर्मेशन में. जहां खत्म हो रहा है इनकम अंडर द हेड इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी विच इज एक्चुअली क्लबिंग ऑल दीज पार्ट्स, यहां पे टोटल लिख देना बस माइनस 2 लाख. ठीक है, क्योंकि हमारा जो अंडर द हेड हाउस प्रॉपर्टी है वो लॉस हो रहा है 2 लाख का. दिस इज द लास्ट, जो एक्चुअल में एंड में जो भी आपकी स्टेटमेंट होती है दिस इज द फाइनल वन. सो फाइनल हमारा जो हाउस प्रॉपर्टी है उसके अंदर हमें लॉस है. ठीक है, सो लॉस आ गया. इसके बाद आता है कैपिटल गेन्स. अभी वी हैव टू डिसाइड वेदर वी हैव टू इंक्लूड कैपिटल गेन्स इन आईटीआर और नॉट. ठीक है, सो इफ इट इज टू बी इंक्लूडेड देन आई फाइंड अ क्वेश्चन इन विच कैपिटल गेन्स आर देयर. सो अभी फॉर द टाइम बीइंग इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन कैपिटल गेन्स इंफॉर्मेशन इज नॉट गिवन, सो वी विल कीप दिस एज ब्लैंक. ठीक है, आपके इस क्वेश्चन में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है तो अभी हम ब्लैंक छोड़ रहे हैं. हालांकि इट इज देयर इन योर सिलेबस, सो आई हैव टू चेक विद द अदर प्रैक्टिकल टीचर इफ दे आर डिस्कसिंग कैपिटल गेन्स, आई विल ऑल्सो डिस्कस. ये थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ जाता है इसलिए यूजुअली आता नहीं है. ठीक है, सो कैपिटल गेन्स की हम सारी इंफॉर्मेशन अभी छोड़ रहे हैं. ठीक है, सारा कैपिटल गेन्स है, सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड भी है. सो जय यू जस्ट हैव टू लीव दिस थिंग. जस्ट अ मिनट. सारा ये सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स है, ये भी सारा कैपिटल गेन्स है, तो कुछ भी नहीं करना आपको इसमें. अब आ गया हमारा नेक्स्ट हेड इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस. इसकी इंफॉर्मेशन हमारे पास है. ठीक है, सो ये वी विल फिल. सो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में फर्स्ट इज बैंक इंटरेस्ट विच इज फिक्स डिपॉजिट एंड नेट ऑफ टीडीएस एट द रेट 10%. इंफॉर्मेशन इज गिवन, नेट गिवन है, तो हमें इसको ग्रॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा. अगर आप भूल भी जाओ तो अच्छे से पढ़ लेना, यहाँ पे ग्रॉस ग्रॉस वर्ड हर जगह लिखा हुआ है टू रिमाइंड यू दैट व्हाटएवर फिगर्स वी हैव टू राइट दीज फिगर्स शुड बी ग्रॉस फिगर्स नॉट नेट फिगर्स. सो इन द क्वेश्चन इफ नेट फिगर इज गिवन इट मीन्स यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू द ग्रॉस फिगर. ठीक है, सो इसको ग्रॉस फिगर में क्या करेंगे? 9 लाख डिवाइड बाय 90%, सो इट विल बी 10 लाख. राइट, 10% नेट है ना, तो 100 माइनस 10 इज 90, सो 90% 9 लाख है, तो what would be for 100%? 9 लाख divided by 90%, so it will be 10 lakhs. So this is bank interest. Now find interest is there and it is from bank, so from savings it is 10 lakhs. ठीक है, next. Sorry, it's bank. ये saving bank का हमें already given है, so we'll keep this as deposits.
ठीक है, ये फ्रॉम डिपॉजिट्स रखेंगे हम 10 लाख, और जो 37,410 है वो हम ऊपर ला, 37,410. ठीक है, सो फ्रॉम सेविंग्स बैंक इट इज 37,410 एंड फ्रॉम डिपॉजिट्स इट इज 10 लाख. ठीक है, और कोई इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है, सिर्फ यही इंफॉर्मेशन है. सो यू हैव टू राइट दिस इंफॉर्मेशन हियर बिकॉज दिस इज अ टोटल ऑफ बी आई प्लस B1, B2, B3, B4, B5. ठीक है, यहाँ पे देखो टोटल लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पे जरूर भूलना मत, यहाँ पे आपको टोटल फिगर डालनी है, विच इज 10,37,410. ठीक है, आपको मतलब इन शॉर्ट इसको अच्छे से रीड आउट करना है. आई विल शेयर दिस पर्टिकुलर फॉर्म विद योर क्लास टुडे विद हर्ष, सो ही विल शेयर विद द रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स. You have to read and you have to actually highlight. ये अपने practical से पहले ही pencil से mark कर लेना कि ये सारे cells आपको भरने हैं, मतलब you cannot skip those cells. So ये gross यहाँ पे आपको डालना है. इसके बाद see, कोई other information given नहीं है, मतलब these are the only two incomes under the head income from other sources. ठीक है, so you have to go down now. रेंटल इनकम नहीं है, कोई और इनकम ऑफ नेचर एग्रीगेट वैल्यू ऑफ सम मनी रिसीव विदाउट कंसिडरेशन, सो दिस इज टॉकिंग अबाउट गिफ्ट्स. ठीक है, सो अभी हमारा शायद हुआ भी नहीं है गिफ्ट्स, सो गिफ्ट्स जब होगा हमारा इस थर्सडे को हम लोग गिफ्ट्स करेंगे, तो अदर सोर्सेज में अगर कुछ गिफ्ट्स की इंफॉर्मेशन आती है तो वो यहाँ पे आएगी. एनी अदर इनकम नेचर फैमिली पेंशन रोज टू इनकम चार्जेबल एट स्पेशल रेट्स, ऐसा कुछ भी नहीं है. विनिंग फ्रॉम लॉटरीज नहीं है. एक्यूमुलेटेड बैलेंस ऑफ रिकोगनाइज प्रोविडेंट फंड, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है. एनी अदर इनकम चार्जेबल एट स्पेशल रेट, ये भी कुछ भी नहीं है हमारे पास. ठीक है, सो हम लोग ये सब छोड़कर डिडक्शंस नथिंग. ठीक है, ओनिंग एंड मेंटेनिंग sources, then income under the head this 7+80 नहीं है. हम basically end में जाएंगे जहाँ पे total वो income बोल रहा है, सिर्फ वहाँ पे लिखने के लिए. ठीक है, so in this is income by way of this, so income under the head income from other sources, हमने कहाँ पे इंफॉर्मेशन डाली थी अपनी, कौन से सेल पे डाली थी हमने, हमने डाली थी ये 1B में. ओके, ठीक है, सो वहीं पे डालनी है और कहीं आपको इन्फॉर्मेशन नहीं डालनी है. ठीक है, और नीचे कोई टोटल इन्फॉर्मेशन नहीं डालनी है, ये सिर्फ वहीं पे डलेगी आपकी इन्फॉर्मेशन, और कोई स्पेस नहीं है जहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन डालनी है अपनी. ठीक है, फिर हमारा अदर सोर्सेज भी हो गया. इसके बाद है डिटेल्स ऑफ इनकम आफ्टर सेट ऑफ ऑफ करंट लॉसेज, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन हमारे क्वेश्चन में नहीं है, सो वी हैव टू लीव इट. सेट ऑफ एंड ब्रॉट फॉरवर्ड ऑफ लॉसेज कुछ भी नहीं है, सो यू हैव टू लीव दिस. Then details of losses to be carried forward to future years, ऐसा भी कुछ नहीं है, so you have to leave this. Then deductions. ठीक है, so deductions आपको खुद से लिखनी है. अब देखो क्या क्या deductions हैं. आपको under 80C में 1,50,000 है, so just write 1,50,000 and we know that under section 80C, 80CC and 80CD. इन सबके मैक्सिमम लिमिट है 1,50,000. जो आपका सेक्शन है एनपीएस 80CC1B, दिस इज एन एडिशनल डिडक्शन टू द एक्सटेंट ऑफ 50,000, राइट? लेकिन इसने 40,000 क्लेम करी है, सो हम 40,000 लिखेंगे. सो दिस इज D1B, दिस, सो राइट 40,000 हियर. अगर यहाँ पे 60,000 होती तो हम 50,000. ठीक है, मैक्सिमम 50 है, जहां यहाँ पे मैक्सिमम 1,50,000 है. अगर यहाँ पे उसने 2 लाख लिखी होती तो हमें 1,50,000 करना होता.
ठीक है, ये आपको खुद अपनी नॉलेज के बेस पे जो आपको पता है उसके अकॉर्डिंगली आपको वैल्यूज डालनी है, कम होगी तो कम। हाँ मैम, आशीष सर ने कहा था कि 80C प्लस 80CCD 1B और 80CCD 1A तीनों की मिलाकर लिमिट 150,000 होती है। नहीं बेटा, ये जो NPS वाला है ना 1B, दिस इज एडिशनल। जो ये NPS का है ना अंडर 80CCD 1B, 80CCD जो खाली है ना उसकी 150,000 है, बट जो ये NPS, ये जो एडिशन, ये जो न्यू सेक्शन इनकॉर्पोरेट हुआ है ना 1B, ये एडिशनल है 50,000। एक बार ये दोबारा सर के नोट्स रिवाइज करना, उसमें ये एडिशनल होगी 50,000। और मैम जो पहले वाला 80CCD नॉर्मल है वो उस 150,000 में ही है ना? क्या बेटा, सॉरी मैम, जो पहले वाली है ना 80CCD वाली, ये इसको छोड़ के, वो तो 50,000 में कवर है ना? हाँ, हाँ, वो 150,000 सिर्फ ये ही है जो एडिशनल है। एनपीएस है ना, जो न्यू पेंशन सिस्टम या नेशनल पेंशन सिस्टम इसको कहते हैं, 80CCD 1B, सिर्फ यही एडिशनल 50 है। इसके अलावा सारे के सारे 150,000 के अंडर ही है। 80C वाले बेसिकली, जो 80C से शुरू होते हैं, वो सारे के सारे 150,000 में ही है। ठीक है, उसके बाद आता है आपका सेक्शन 80D। फॉर एसेसी एंड स्पाउस इट इज 16,000। सो जो आपका 80D है इसमें यू विल ऐड इट, इट इज 16,000 और उसके पेरेंट्स का है 41,500। ठीक है, सो ये आपको पूरा मिलेगा 57,500। अब मुझे याद नहीं आ रहा है, आई थिंक इसमें कुछ लिमिट्स हैं। आई थिंक पेरेंट्स के लिए 50,000 तक की लिमिट है, और मुझे एसेसी एंड स्पाउस की याद नहीं आ रही वेदर इट्स 25 और 50, बट देयर आर लिमिट्स। ठीक है, अभी ये दोनों लिमिट्स, हाँ 25 पेरेंट्स में कोई सीनियर सिटीजन है तो 50,000। हाँ, तो इसमें बेसिकली डेफिनेटली इफ द पर्सन इज 49 इयर्स ऑफ एज तो हिज पेरेंट्स मस्ट बी सीनियर सिटीजंस, राइट? सो उनकी लिमिट इज 50, तो इसी वजह से 41,500 पूरा मिल रहा है, और वैसे इट इज 25,000, सो वो कमी है, 16,000 है, सो इसीलिए दोनों की मिल रही है। बट यहीं पे आपको ट्रिकी क्वेश्चन में ऐसे दिया जा सकता है कि ये आपकी 30 हो और ये 70 हो, तो उस केस में यू हैव टू रिवाइज योर कंसेप्ट एंड आपको मैक्सिमम ही देना है बस। ठीक है, आप एडिशनल नहीं दोगे। सो ये पूरा 57,500 आप 80D में लिख दोगे। ठीक है, इसके अलावा देयर इज वन मोर इम्पॉर्टेंट और डिडक्शन विच इज यूजुअली नॉट रिटर्न इन योर ITR क्वेश्चंस, बट इट इज ऑलवेज एन इम्प्लाइड वन, जो आते हैं आपके इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के थ्रू निकलकर। अब इसमें देखो, इसको इंटरेस्ट पे जो ये इसको बैंक से जो इंटरेस्ट मिल रहा है इस पे वो इनकम टैक्स पे कर रहा है, इनकम अंडर द हेड अदर सोर्सेज। बट गवर्नमेंट ने क्या किया है, उन्होंने दो न्यू सेक्शंस निकाले हैं, 80TA और 80TB। 80TA फॉर द नॉर्मल सिटीजंस हु आर नॉट सीनियर सिटीजंस एंड 80TB इज फॉर द सीनियर सिटीजंस। वो क्या कहते हैं कि आपको जो टैक्स, जो आपको इंटरेस्ट मिलता है ना आपके बैंक्स के सेविंग्स अकाउंट पे या डिपॉजिट्स पे, आप 10,000 तक का डिडक्शन ले सकते हो। जैसे अब सपोज इसके केस में इसको इतना इंटरेस्ट मिल रहा था, 10,00,000 इसको इंटरेस्ट मिल रहा था और इसको सेविंग बैंक्स पे इतना मिल रहा था, सो गवर्नमेंट कहती है आप 10,000 तक का डिडक्शन ले सकते हो, बाकी पे इनकम टैक्स पे कर देना, 10,000 तक डिडक्शन अवेलेबल है। तो ये कभी भी आपके क्वेश्चन में ना लिखा नहीं होगा, डिडक्शन में ही हमेशा इम्प्लाइड होगा, और आप 100% लगा के चलो कि आएगा ही आएगा। ठीक है, सो जब भी अदर सोर्सेज में इंटरेस्ट है इसका मतलब उसको डिडक्शन मिलेगी अंडर दिस 80TA। ये ये अभी 49 ईयर्स का है इसलिए TA में मिल रहा है उसको, TB में मिलता अगर वो सीनियर सिटीजन होता, और यहाँ पे मिलेगा 10,000। ठीक है, इतना ही डिडक्शन अवेलेबल है, तो आप 10,000 लिखोगे रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उसको कितना इंटरेस्ट मिल रहा है, आप डिडक्शन 10,000 का दे दोगे। ठीक है, इसके अलावा और कोई इम्प्लाइड डिडक्शन नहीं होती है। सो अब आपको पता है जो गिवन होगा, और आप 80TA या फिर 80TB भी हमेशा याद रखना, या आपके नॉर्मल प्रैक्टिकल पेपर्स के लिए भी वैलिड है, जो आपके एग्जाम होंगे ना उसमें भी ये आ सकता है, बिकॉज दिस इज अ न्यू डिडक्शन एंड इट इज यूजुअली अ फेवरेट थिंग ऑफ द एग्जामिनर्स दैट दे डोंट स्पेसिफाई इट इन द पेपर, इट्स एन इम्प्लाइड वन दैट द स्टूडेंट्स हैव टू क्लेम दिस 10,000 डिडक्शन।
ठीक है सो इतना हो गया आपका. सो नाउ व्हाट यू विल डू. यस मैंने जो हाउस प्रॉपर्टी पे उसने जो बोरोड कैपिटल थी ना उसमें 80EA वाली डिडक्शन मिलेगी क्या? मतलब उसने वहां पर 2 लाख की लिमिट क्रॉस कर दिए तो सेकंड ईईए में अगर लिमिट क्रॉस हो जाती है तो कुछ है ना ऐसा कि अगर 24B वाली लिमिट क्रॉस हो जाएगी तो डिडक्शन ले सकता है? बेटा मुझे आइडिया नहीं है. 80 डबल ई का बोल रहे हो क्योंकि मैंने डिडक्शन अभी करी नहीं है. हम अभी डबल ई वाली अभी चेक कर लेते हैं. डिडक्शन 80 डबल ई ए डबल ई ए डबल डी एफ नहीं मैम डबल ई ए This is the government has now extended okay low cost housing loans taken during this to this. This is from this the existing provision of this allow a deduction for interest paid by first time this with a view to further this. Deduction is available under section this. This deduction is over and above the deductions of this. In order to claim deduction under this, you should not own any other house property and the date of conditions. Stamp duty of house. Isme na, I will say that you have to, you don't have to do this particular deductions until unless question specifies. Kyunki na isme kuch conditions hai. ये कंडीशंस या तो आपके क्वेश्चन में लिखी हो कि उसकी जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है हाउस प्रॉपर्टी की वो उससे कम है, ये पहली बार ले रहा है, ठीक है, लो इनकम ग्रुप से आता है, इसकी और कोई हाउस प्रॉपर्टी नहीं है. अगर ये सारी कंडीशंस नहीं है तो फिर आप नहीं दे सकते हो, ठीक है, क्योंकि इस पर्टिकुलर डिडक्शन में ना कुछ कंडीशंस है. या तो आपका क्वेश्चन जो पेपर बनेगा उसमें वो लिखे कि ही इज ऑल्सो सेटिस्फाइंग ऑल द कंडीशंस ऑफ क्लेमिंग डिडक्शंस अंडर सेक्शन 80EE. अगर ऐसा नहीं लिखा हुआ है ना तो मत लेना, ठीक है, क्योंकि ये ना सेफर अजम्पशंस होती हैं. जब क्वेश्चन अगर किसी पर्टिकुलर की कोई कंडीशंस होती हैं, अगर वो कंडीशंस नहीं लिखी तो हम नहीं अज्यूम कर सकते कि वो सारी कंडीशंस हैं. और अगर आप देखोगे ना नीचे आपको वैसे कॉस्ट ऑफ हाउस प्रॉपर्टी भी मिलेगा. इसकी कॉस्ट है 8,10,000 जो कि कमी है 45 लाख से. स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो है उससे काफ़ी कम है. But I'm not sure. मतलब we have not, you know, last year also this particular deduction was not discussed with the class. So on a safer side, please don't do this. ठीक है? Just assume that the conditions are not satisfied. He is having the other house as well. वैसे इसमें ये भी given है कि उसके पास एक ही house है. I don't know. Let me discuss this with Ashish sir. ठीक है? Ashish sir, Sindhumani sir से पूछती हूँ. अगर वो बोलेंगे कि दे सकते हैं, तो फिर हम लोग क्योंकि एक set इंस्ट्रक्शंस रखेंगे ना सब बच्चों के लिए सेम, जिससे कंफ्यूजन ना हो. ठीक है, सो अभी आई एम नॉट गिविंग इट, बट यू आर राइट, ही कैन क्लेम इट. रीजन बीइंग दैट इन पर्टिकुलर क्वेश्चन ही इज हैविंग जस्ट वन हाउस प्रॉपर्टी एंड द कॉस्ट इज आल्सो वेरी लो. ठीक है, लेकिन मुझे बस ये है कि जो आईटीआर फॉर्म 2 होता है ना, ये उन इनकम ग्रुप्स के लिए होता है जिनकी 50 लाख से ज्यादा इनकम होती है, तो ना वो इन एनी केस वो सेटिस्फाई नहीं करेगा ये कंडीशन. The taxpayer carpet area भी है कुछ कुछ, पता नहीं इसमें काफी conditions हैं. तो I'll discuss. नहीं actually हमने नहीं पढ़ाया था deduction, उन्होंने बोला था कि house property में ले सकते हैं बाद में, इसलिए. ठीक है, सो मैं एक बार ही discuss करके ना उनसे एक बार practical का भी पूछ लूँगी कि फिर practical questions ITR practical में, क्योंकि इसमें conditions तो काफी हैं. देख रहे हो ना आप, तो या तो वो कंडीशन सेटिस्फाइड हो, या तो ये अजम्पशन बच्चे लें कि कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है, या ये अजम्पशन ले बच्चे कि कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रही है. तो एक सेट जो इंस्ट्रक्शंस होगी वो सेम ही होंगी, तो आई विल डिस्कस विद हिम. ठीक है, अभी के लिए छोड़ दो ये पर्टिकुलर पार्ट, और अगर वो बोलेंगे तो फिर सब बच्चों को सेम बोल देंगे. ठीक है, सो अपार्ट फ्रॉम दिस ऑल आर डिडक्शंस आर डन, सो वी विल जस्ट ऐड दीज डिडक्शंस.
So 1,50,000 is 40, 1,90,000, then it's 2,00,000. So it's 2,57,500. ठीक है, सो आपकी डिडक्शंस हो गई. नेक्स्ट इज डोनेशंस. डिटेल्स ऑफ डोनेशंस एंटाइटल्ड फॉर डिडक्शन अंडर सेक्शन 80G, इट्स नॉट गिवन, सो जस्ट डोंट पुट एनी इंफॉर्मेशन हियर, जस्ट कीप इट ब्लैंक. डोनेशंस फॉर साइंटिफिक रिसर्च और रूरल डेवलपमेंट, नो इन्फॉर्मेशन, कीप इट ब्लैंक. ऑल्टरनेटिव मिनिमम टैक्स, नो इन्फॉर्मेशन गिवन. कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स क्रेडिट, दिस इज ऑल्सो नॉट गिवन. So, जो इन्फॉर्मेशन नहीं है वो छोड़ते चलो बस. दिस इज ऑल्सो नॉट गिवन. डिटेल्स ऑफ एग्जेम्प्टेड इनकम, दिस इज ऑल्सो नॉट गिवन. बिजनेस ट्रस्ट, दिस इज ऑल्सो 115 UA UB नहीं कराया, सो जस्ट लीव इट. Then details of income from outside India and tax relief, this is also not done, so just leave it. Summary of tax relief claimed for taxes paid outside India, ये भी नहीं करना है. Details of foreign assets and income from any source outside India, ये भी नहीं करना है. सारा foreign assets के बारे में है, so just leave it. Then information regarding apportionment of income between spouses governed by Portuguese civil code, ये भी नहीं करना है. Assets and liabilities at the end of the year, so ये आपको करना है, because the income is any case exceeding 50 lakhs. इसकी करोड़ में इनकम है, इसकी सैलरी इनकम ही 1,68,00,000 समथिंग है. सो वी हैव टू राइट ऑल द असेट्स एंड लाइबिलिटीज इन्फॉर्मेशन एट द एंड ऑफ द ईयर एंड इट्स गिवन इन योर क्वेश्चन. ठीक है, सो सबसे पहले वो बोल रहा है इमूवेबल. सो वी नो इमूवेबल इज हाउस प्रॉपर्टी एंड लैंड, सो हम यहाँ पे लिख देंगे हाउस प्रॉपर्टी. ठीक है, लैंड. ठीक है, एड्रेस, जो भी हाउस प्रॉपर्टी का एड्रेस है वो लिख देंगे. लैंड का जो भी है एड्रेस आ गया, पिन कोड आ गया. यहाँ पे देखो कॉस्ट लिखनी है. So, भले ही आपको मार्केट वैल्यू गिवन है हर चीज की, बट यू जस्ट हैव टू राइट द कॉस्ट. सो इस केस में इट इज 8,10,000. ठीक है, और लैंड इज 2,00,000. सो यू जस्ट हैव टू राइट द कॉस्ट. मूवेबल असेट्स में आपकी ज्वेलरी आ गई है. ज्वेलरी कितनी है, यहाँ पे भी सिर्फ आपको कॉस्ट लिखनी है. सो ज्वेलरी इज 2,90,000. Then, बाकी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है. जब हम लोग एक्सेल करते थे तो एक्सेल में हमें इन जो जो नहीं होता था उन सब में 0,0 डालना होता था, बट अभी हम एक्सेल नहीं कर रहे हैं तो यू कैन कीप द इंफॉर्मेशन एज ब्लैंक ऑल्सो. लाइबिलिटीज कोई भी नहीं है. कैश इन हैंड है, और कैश इन हैंड है 42,000. ठीक है, जो इंफॉर्मेशन थी हमने वो चारों इंफॉर्मेशन इसमें डाल दी. और आपको कोई इंफॉर्मेशन नहीं डालनी इसमें. नाउ कम्स द कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम. ठीक है, दिस इज द मोस्ट इरिटेटिंग पार्ट, बिकॉज एक्सेल में वो खुद से कैलकुलेट होता है. यहाँ पे अब आपको सब कुछ डालना पड़ेगा जो अभी तक आपने किया. सैलरीज, आपकी जो सैलरीज बन रही थी, सो जो हमने कैलकुलेट करी है सैलरी, इनकम अंडर द हेड सैलरी, सॉरी ये हमारी पूरी की पूरी वहां पे जाएगी. जस्ट अ मिनट, टीडीएस इंफॉर्मेशन में छोड़ना है. ठीक है, हमारी ये आ गई सैलरी. नेक्स्ट है हाउस प्रॉपर्टी. हमें पता है हाउस प्रॉपर्टी में हमारा 2,00,000 का लोन लॉस था. उसके बाद हमारी कोई कैपिटल गेन्स नहीं थे. इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस थी हमारी, कितनी थी, 10,00,000.
10,37,410. इसके बाद हमारी और कुछ नहीं थी, कोई लॉसेस नहीं थे, कोई ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस नहीं थे, ग्रॉस टोटल इनकम. अब आपको ये सब ऐड करना है, ठीक है. ये जो तीनों आपकी थी ये आपको अब ऐड करनी है इंफॉर्मेशन. सो 1,68,63,200 -2,00,+10,37,410. So this is your total income. इसके बाद आती हैं आपकी deductions. So आपकी deductions जो भी थी, आपकी deductions थी 2,57,500. ठीक है, 2,57,500 की आपकी 10,000 मिला के, then total income. So now you have to subtract this 2,57,500 ठीक है. इसके बाद इनकम स्पेशल रेट्स नहीं थी, नेट एग्रीकल्चरल इनकम नहीं थी. 12 + 13 + 14, सो दिस इज ऑल्सो सेम. लॉसेज ऑफ करंट ईयर टू बी कैरिड फॉरवर्ड, ऐसा कुछ नहीं है. डीम्ड इनकम भी है नहीं, टैक्स पेबल ऑन डीम्ड ऐसा कुछ नहीं है. टैक्स पेबल ऑन टोटल इनकम, ठीक है. सो जो ये आपकी इनकम है ठीक है, इसके बाद टैक्स एट नॉर्मल रेट, टैक्स एट स्पेशल रेट्स. सो जो आपका टैक्स, जो आपका स्लैब रेट्स के अकॉर्डिंगली निकलेगा, अब वो आपको लगाना है यहाँ पे. तो ये आपकी इनकम है. फर्स्ट 2,50,000 इट इज नेल. नेक्स्ट 2,50,000 पे इट इज 5%. उसके बाद नेक्स्ट 5 लाख पे इट इज 20%. उसके बाद 20% ही होता है ना, देन दिस माइनस 10 लाख is 30%. ठीक है, सो सम आ गया दिस. उसके बाद सरचार्ज लगेगा, और सरचार्ज कितना लगेगा मैं भूल चुकी हूँ, जल्दी बताओ बेटा क्या होता है सरचार्ज. 1 करोड़ से ज्यादा है तो कितना लगता है, 10%. 10% लगता है ना. Now you have to add this. फिर होगा health and education cess, which is 4%. So this is your tax payable. राउंड ऑफ कर रही हूं. सो इट विल बी 80. दिस इज टैक्स पेबल. रिबेट कुछ मिलेगी नहीं, ठीक है, क्योंकि रिबेट मिलती है जिनको. हाँ, 15% लगेगा ना शायद. किस पे मैम? टैक्सेबल इनकम सरचार्ज कह रहे हो? यस मैम. क्या रेट एप्लीकेबल होगी? 15% होगी शायद से.
एक बार ही मैं चेक कर लेती हूँ क्योंकि मैं खुद भूल चुकी हूँ, एक सेकंड रुको आप। हाँ, इट्स 15%, यू आर राइट। ठीक है, मैं ठीक करती हूँ, रुको। सो यहाँ पे इट विल बी 15%। ये आ रही है आपकी, दिस शुड बी द आंसर। सो इट इज 603-4-3-4-0। ठीक है, टैक्स पेबल, मार्जिनल रिलीफ वगैरह हम नहीं निकाल रहे हैं, ये आपके सिलेबस में भी नहीं है, सो मार्जिनल रिलीफ छोड़ो। क्या बात है, ये टैक्स पेबल इसके बाद ही ऐड ऑन करा रहे हैं, क्योंकि मैंने डायरेक्ट ग्रॉस निकाल दिया है, तो आपको ऐसी इंफॉर्मेशन भरनी पड़ेगी। फिर हेल्थ एंड एजुकेशन सेल्स जितना बन रहा है, इट विल कम हियर। ठीक है, और जो सरचार्ज बन रहा है, सरचार्ज विल कम हियर। बिफोर एंड आफ्टर तो हमें करना ही नहीं है इसमें। 25% of 15, this surcharge, surcharge, surcharge. After marginal relief, before marginal relief. ये कुछ मत करना है, यहाँ पे सीधा ना सरचार्ज ऐड करके लिख देना इन्फॉर्मेशन जो ये है ना, सीधा ऐड करके लिख देना, इतना कुछ मत करना, बिकॉज दिस इज रियली अ वेस्ट ऑफ टाइम। और ये ऊपर वाली इन्फॉर्मेशन लिख देना, सरचार्ज की वो सारी कैलकुलेशंस आपको नहीं करनी है। ठीक है, मैंने क्या किया है, मैंने खाली टैक्स पेबल किया है, फिर मैंने टैक्स पेबल एंड सरचार्ज दोनों ऐड करके लिखा है, फिर मैंने हेल्थ एंड एजुकेशन लिखा है, फिर मैंने टोटल ग्रॉस लाइबिलिटी लिख दिया टोटल करके। यही लाइबिलिटी है, यही आपको पे करना है। ठीक है, इसके बाद परक्विजिट्स ये कुछ नहीं, दिस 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 आफ्टर क्रेडिट। टैक्स रिलीफ कोई है नहीं, इंटरेस्ट एंड फी पेबल नहीं है कुछ भी, टैक्सेस पेड। अब यहाँ पे देखो आपकी इंफॉर्मेशन आ रही है एडवांस टैक्स जो आपको गिवन है। अब देखो क्वेश्चन में आपको एडवांस टैक्स की क्या क्या इंफॉर्मेशन गिवन है, ये टोटल आपको गिवन है 1,46,000 का वो एडवांस टैक्स भर चुका है, सो यहाँ पे लिख दो 1,46,000। टीडीएस 1,00,000 बैंक ने काटा है, 52,80,000 एम्प्लॉयर ने काटा है, सो टोटल 53,80,000, सो 53,80,000। सेल्फ असेसमेंट टैक्स कुछ है नहीं, टोटल टैक्सेस पेड विच विल बी अ सम ऑफ दिस, सो जस्ट एड दिस 1,46,000 एंड 53,80,000, जो भी टोटल आ रहा है जस्ट राइट इट हियर, एंड देन जो आपका टैक्स पेबल था माइनस दिस ऑलरेडी पेड, ठीक है, सो दिस माइनस कितना बन रहा था 60,34,340, सो 5,83,000 समथिंग आपको अब अमाउंट पे करना है। इट
इतना आपको पे करना है, हालांकि क्वेश्चन में लिखा है कि यू विल बी गेटिंग अ रिफंड. क्वेश्चन में लिखा है ना दैट यू विल बी गेटिंग अ रिफंड. आई डोंट थिंक सो आई हैव मिस्ड आउट एनी इंफॉर्मेशन. चलो देखते हैं अभी. ठीक है, रिफंड तो नहीं है, मेरे अकॉर्डिंगली इसको पे करना है. देन दीज आर द बैंक्स डिटेल्स. सो बैंक्स की सारी डिटेल्स आपको लिखनी है, जो भी बैंक इंफॉर्मेशन आपके क्वेश्चन में गिवन है. दीज आर द डिटेल्स ऑफ बैंक. सो यू हैव टू राइट ऑल द डिटेल्स. ठीक है, सारी मैनुअली आपको यहाँ पे पूरी डिटेल्स लिखनी पड़ेगी. IFSC कोड, नेम ऑफ बैंक, अकाउंट नंबर, एंड यू वॉन्ट द रिफंड. सो दिस इज अ प्रेफरेंस, बट यहाँ पे एक ही बैंक है तो आप एक ही बैंक की डिटेल्स लिखोगे. Do you and hold as a beneficial owner, otherwise any asset including financial interest in it is significant. यहाँ पे नो कर देना. ठीक है, इसके बाद है आपकी टैक्स पेमेंट्स, जो आपने एडवांस टैक्स और सेल्फ असेसमेंट टैक्स भरा है, ये भी आपको भरनी है. ठीक है, सो यहाँ पे आपको ऑलरेडी सारा इंफॉर्मेशन दी है एडवांस टैक्स की. ठीक है, इसका BSR कोड आपको दिया है, कोड आप डाल दोगे, डेट लिखी हुई है डेट आप डाल दोगे, सीरियल नंबर ऑफ चलान, चलान नंबर लिखा है वो कर दोगे, और जो अमाउंट है 40,000 वो लिख दोगे. ये सब आपको मैन्युअली लिखना है. दूसरे वाले का भी BSR कोड भी गिवन है, चलान नंबर भी गिवन है, डेट भी गिवन है, अमाउंट भी गिवन है. ठीक है, ये सब आप लिख दोगे. एंटर द टोटल्स ऑफ सेल्फ असेसमेंट दिस एंड दिस. ठीक है, सो यहाँ पे आप अपना टोटल लिख दोगे दोनों का सम. सो दोनों का सम है 1,46,000. सो यू विल राइट इट हियर 1,46,000. ठीक है, इसके बाद TDS फ्रॉम सैलरी है. सो हमें इंफॉर्मेशन है ऑलरेडी. TDS का एम्प्लॉयर का टैन नंबर गिवन है, यहाँ पे आप टैन लिख दोगे. नेम ऑफ द एम्प्लॉयर आपके पास है. इनकम चार्ज अंडर द हेड सैलरी है आपके पास 1,68,000 जितनी भी है. और जो भी TDS अमाउंट है आप वो यहाँ पे लिख दोगे. TDS इज 52,80,000, वो यहाँ पे आप लिख दोगे. देन उसके नीचे बैंक का है. ठीक है, सो यहाँ पे आपका है TDS क्रेडिट रिलेटिंग टू सेल्फ. सो यहाँ पे आप सेल्फ लिखोगे. ठीक है, यहाँ पे आपको सब कुछ लिखना पड़ेगा. सेल्फ, पैन, आधार नंबर ऑफ अदर, ये कोई अदर पर्सन नहीं है. टैन ऑफ द डिडक्टर, सो जिसने डिडक्ट किया है. सो जो भी आपका बैंक था इसका ये टैन है, तो ये टैन आप यहाँ पे लिख दोगे. क्योंकि ऊपर वाला सैलरी का था, ये है फ्रॉम बैंक्स. ठीक है, सो आपने यहाँ पे कर दिया फाइनेंशियल ईयर इन विच इट इज डिडक्टेड. सो ये हमेशा एक साल पुराना होता है, तो हमारा फाइनेंशियल ईयर 2021 है, तो ये 2022 लिख देना इसमें. ठीक है, हमेशा एक साल पीछे चलता है, क्योंकि यूजुअली TDS ऐसी होता है पिछले साल का काटा है, जो मतलब पिछले साल काटा है इस साल का, तो हमेशा जिस साल डिडक्ट होता है वो साल आपने लिख दिया कि 2020 में ही डिडक्ट हो गया था, ऑल्दो इट इज रिलेटेड टू 2021. ठीक है, इसके बाद ये कुछ भी नहीं करना आपको. और यहाँ पे डायरेक्टली आपको अमाउंट लिख देना, जो आपका ग्रॉस अमाउंट था ना, जिस पे आपका TDS कटा है. एक सेकेंड, डिडक्टेड इन हिज ओन, डिडक्टेड इन द हैंड्स नहीं, क्लेम्ड इन ओन हैंड्स. यहाँ पे क्लेम्ड इन ओन हैंड्स में आपको अमाउंट लिखना है 1,00,000. क्लेम्ड ये नहीं लिखना आपको कुछ भी. ग्रॉस अमाउंट, हेड इनकम, ये कुछ भी नहीं लिखना है. बस आपको ये लिखना है कि ये मेरा है, इसने काटा है, पिछले साल काटा है, और इतना मैं अपने हाथ में अब क्लेम कर रहा हूँ. ठीक है, सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करनी है. TCS आपके पास कोई नहीं है डेटा, तो यू विल नॉट फिल एनीथिंग. यहाँ पे वेरिफिकेशन, ये सब इन्फॉर्मेशन आपको डालनी है. आई मीन्स रमन मेहता, सन डॉटर ऑफ, जो भी उसका फादर का नेम है. आई एम मेकिंग रिटर्न इन माई कैपेसिटी एज, अपना नाम लिखना है. एंड आई एम ऑल्सो कॉम्पिटेंट टू वेरीफाई, यहाँ पे आपको अपना पैन लिखना है, डेट डालनी है, यहाँ पे साइन करना है. नीचे कोई नहीं डालना आपको इन्फॉर्मेशन, क्योंकि आपका कोई TRP नहीं है जिसने भरा है. सो ये ऊपर आपको वेरिफिकेशन करनी है. और इसके बाद यू हैव टू स्कैन द इन्फॉर्मेशन, यू हैव टू मेक अ PDF एंड यू हैव टू सेंड इट टू मी जिस दिन भी आपका प्रैक्टिकल होगा. सो यू विल गेट क्वेश्चंस लाइक दिस, बट स्टिल आई हैव टू रीचेक टू पार्ट्स हियर जो आज डिस्कस हुए हैं क्लास में. एक तो सेक्शन 80EA
और दूसरा इस क्वेश्चन को आई हैव टू चेक अगेन इन जस्ट टू कंफर्म अबाउट द रिफंड स्टेटस बिकॉज अकॉर्डिंग टू मी रिफंड विल नॉट बी एप्लीकेबल. क्योंकि पहले एक्सेल होता था ना वो खुद कैलकुलेट करता था तो हम कुछ करते नहीं थे. तो आई एम नॉट श्योर वेदर वी हैव मेड अ मिस्टेक इन टर्म्स ऑफ कैलकुलेटिंग द इनकम टैक्स पेबल. सो दैट आई हैव टू रीचेक अगेन. सो ये दो चीजें मैं रीचेक करूंगी एंड नेक्स्ट क्लास में वी विल डिस्कस. अगर आपको कोई डाउट है तो यू कैन आस्क मी नाउ. मैम इसका जो पेपर का कितने मार्क्स का होगा? 20 मार्क्स का. हमें